80,000 के अंडर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया पीसी बिल्ड करने वाले हैं। कैबिनेट हमने यूज़ किया है रेवोल्यूशन 05, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कैबिनेट होने वाला है। स्टोरेज हमने यहाँ पर P3 प्लस ली है 500 GB की। प्राइस की बात करें तो 3000 के लमसम आपको देखने के लिए मिल जाएगी। मदरबोर्ड MSI Pro B760ME यहाँ पर हमने यूज़ किया है। पावर सप्लाई कूलर मास्टर की तरफ से आने वाली MWE 650 का यूज़ किया है। ग्राफिक कार्ड MSI की तरफ से आने वाला RTX 4060 8GB का यूज़ किया है, जो कि हमारे पास GDDR6 के साथ आता है। प्रोसेसर हमने इंटेल कोर i5 का यूज़ किया है 14400F। तो F वाले का यूज़ हमने इसलिए किया है क्योंकि हम इसमें बहुत ही ज़्यादा बढ़िया ग्राफिक कार्ड का यूज़ कर रहे हैं। रैम हमने यहाँ पर 5200 मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम यूज़ की है, जो कि हमारे पास DDR5 पर क्लॉक है।